الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صدق الله مولانا العظيم रूहानी पावरफुल वजाइफ में से आज एक अहम सबक दोस्तों की नज़र करने लगा हूँ जो कि निहायत ही ताकतवर अमल है और तीन दिन में काम बन जाएगा इन शाहीज़ याद रखिएगा कि ये बज़ुर्गान दीन का एक मुजरब शुदा वजीफ़ा है और इंतहाई दर्जा ताक़तवर और वाकई ये जो इसमें अज़म है ना हर मुफसरन ने अपनी तफसीर के अंदर ये बात तारीर फरमाई है कि ये जो इसमें इसम है जिसके इस जिस इसमें अज़म के बारे में मैं आज बताने लगा हूँ ये इसमें वजीफ़ा बहुत ही मुजरब और इंतहा दर्जे का ताकत अमल है लेकिन मैं एक अर्ज़ करता चलूं दोस्तों से कि सबसे पहली बात यह है कि जो दोस्त आबाब आब वीडियो के अंदर ऊपर वाली साइड पे जो मेरा नंबर देखते हैं मेरा सिर्फ एक ही नंबर है यही जो चलता है मैं काले सुनता भी हूँ कभी सुन भी नहीं सकता क्योंकि अकेला आदमी हूँ मामला भी काफ़ी होते हैं इधर उधर जाना भी होता है और कॉलें सुनता भी हूँ जहाँ तक हो सकता है और अब तो रमज़ान शरीफ का महीना है रात के वक़्त भी मैसेज जितने हो सकते हैं जवाब देता हूँ क्योंकि हज़ारों की तादाद में अब मैसेज और कॉलें होती हैं जहरी बातें कोई ऐसे भी होते हैं जो काफ़ी सारे राय भी जाते हैं लेकिन वो महसूस ना फरमाया करें इन शह जवाब ज़रूर आता है कि मेरा सिर्फ़ एक ही नंबर आए क्योंकि अब काफ़ी सारी शिकायत मुझे मसूल हो रही हैं कि टिकटॉक के ऊपर और इंस्टाग्राम और स्नैपचैट एक ऐप होती है इन ऐपों के ऊपर काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं कि जो मेरी वीडियोस चलाकर ऊपर अपना नंबर लिख रहे हैं और लोगों के साथ धोखाबाजी कर रहे हैं ख़ुद को तो एक ऐसा ही था कि दो चार दिन पहले मैंने खुद ही उसे कॉल किया है वो टिक टिकट पर चला रहा था मेरी वीडियोज़ जोर के वक़्त मैंने उसे खुद तला जनाब अली कॉल की तो मुझसे ही पैसे मांगने लगा कि जनाब अली हालांकि उसको देखना चाहिए था कि जिस नंबर से मैं उसको कॉल कर रहा हूँ यही नंबर मेरा वीडियोज़ के अंदर मौजूद होता है तो दोस्तों से मैं गुज़ारिश करूंगा कि मेरा सिर्फ़ और सिर्फ यही नंबर है कि जो आप वीडियोस के अंदर देखते हैं रही बात अकाउंट की तो टिकट पर भी जो मेरा अकाउंट है वो पहले तहफुज इस्लाम तहरीक तहफुज इस्लाम के नाम पे था लेकिन आज उसको हमने चेंज किया है मुफ्ती मेहरबान लिचि थी यूज़र नाम उस पर लगाया गया है टिकट अकाउंट पर और जो इंस्टाग्राम है वहाँ पर भी मेरा ख्याल ऐसे है कि या तहरीक तहफ़ इस्लाम होगा या फिर मुफ्ती मेहरबान लचिश्ती होगा चूँकि आज ही एडमन वो चेंज कर रहा था तो ये अगली वीडियो में बताऊँगा कि वो किस नाम पर बरल होगा इन दो नामों पर या तहरीक तहफ़ इस्लाम के नाम पर या फिर मुफ्ती मेहरबान लचिश्ती के नाम पर और स्नेपचाट पर जो जनाब अली अकाउंट है बन रहा है अभी निया बन रहा है वो मुफ्ती मेहरबान लचिती के नाम पर बन रहा है तो एक बात लाजमी याद रखिएगा कि ये जो अकाउंट हैं इन अकाउंट के अंदर या मेरी वीडियोस के अंदर सिर्फ यही नंबर एक ही नंबर जो आप वीडियो के अंदर देख रहे हैं अगर इसके अलावा कोई दोस्त लूटा जा रहा है या किसी बिगियाड़ की नजर हो गया है तो इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है एक बात जरूर याद रख कई दोस्त अब आप कोमेंट में भी पूछ रहे होते हैं नंबर यही है नहीं तो यह नंबर गलत है जी आगे काल कोई अटेंड नहीं करता मजबूरी होती है कि कॉल अटेंड करना महाल होता है कॉलें बहुत ज़्यादा होती हैं और मजबूरन फिर कुछ सुन भी नहीं सकते कुछ सुनते भी हैं और मैसेज वाट्सअप भी उसी नंबर पे है वाट्सअप पे भी मैसेज आते हैं कभी रात को जहरी बात है कि रमज़ान शरीफ है जाग रहे होते हैं तो रात को जवाब में मैं देता हूँ वाट्स के ऊपर तो मैं दोस्तों से खसूस यही गुजारिश करूँगा बार बार गुजारिश करूँगा कि लुटने से बचें एक बात ज़रूर याद रखिएगा कि हमारा कोई मकसद लोगों से पैसे बटोरना नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा सत्तर हज़ार सबक्राइबर मुकम्मल होने लगा है मैंने आज तरीक तक किसी को नहीं कहा कि जनाब अली इस वीडियो को लाइक करें इस वीडियो को शेयर करें इस जनाब अली चैनल को सब्सक्राइब करें क्यों जो हकीकत है वो लोगों के सामने आएगी और हक बात हमेशा इंसान तस्लीम कर लेता है जो हक होता है वो इंसान खुद ही तस्लीम कर लेता है किसी को कहने की जरूरत नहीं है कि आप सब्सक्राइब करें या ना करें जनाब अली आप लाइक करें या ना करें आप कमेंट करें या ना करें हाँ वीडियो की इजाज़त लेने के लिए लाजमी सुबह अल्लाह नीचे लिख लिया करें ताकि वो एक तो अल्लाह का नाम बुलंद हो जाता है स्वबाब भी मिल जाता है लिखने का स्वाब भी मिल जाता है और साथ ही बोल दिया करें बोलने का स्वाब भी आपको मिल जाएगा और मुझे भी स्वाब मिल जाएगा नेक में तक इकट्ठे हो जाएंगे तो कोशिश किया करें मेरा सिर्फ यही नंबर है और दूसरे जो टिकट अकाउंट हैं या इंस्टाग्राम या फिर स्नैपचैट उनके ऊपर या तहरीक तहफ इस्लाम के नाम पे होगा या फिर मुफ्ती मेहरबान रिचिश् के नाम पे क्योंकि आज ही तब्दील हो रहा है तो मैं मालूम करता हूं बाद में कि किस नाम पे वो तब्दील हुए हैं तो लाजमी इधर उधर लुटने से बचें और आज का जो वजीफ़ा मैं बताने लगा हूं ये एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा है इतना ख़ास वजीफ़ा है कि आज के वजीफे के लिए मैं दोस्तों से ज़रूर गुजारिश करूँगा कि मैंने आज मुझे साल डेढ़ साल हो गया है मैंने काम शुरू किया है अल्हम्दुलिल्लाह अलहमदिल्ला सत्तर हज़ार सबका आज बराबर होने लगा है और मैंने कभी नहीं कहा कि इस वीडियो को शेयर करें या लाइक करें या अली सब्सक्राइब करें लेकिन आज की इस वीडियो के लिए मैं दोस्तों से जरूर कहूँगा कि जितना हो सके इसको सब्सक्राइब इसको शेयर करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें कि एक ऐसा ताकतवर वजीफा मैं बताने लगाऊँ ताकि जनाबेली जो इसकी शरायत है वो शराय पर पूरा उतरेंगे तो उन शरायत का भी आपको स्वाब मिल जाएगा और मुझे भी स्वाब मिल जाएगा और नेकी का काम है एक आगे भी बढ़ जाएगा तो मैं दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि कोशिश करें कि इसको फेसबुक अकाउंट या दूसरे जो भी आप चलाते हैं उन पे इसको शेयर लाजमी कीजिएगा लाजमी शेयर कीजिएगा इस वीडियो के लिंक को ताकि उस सवाब में भी आपका हिस्सा मिल जाए तो आज के वजीफे की सबसे पहली शर्त यह है कि नमाज की पाबंदी लाजमी करें नमाज दोस्तों एक ऐसी चीज़ है कि हदीस पाक में आता है कि जो मोमिन और काफिर के दरमियान एक फ़र्क नमाज है और एक हदीसी पाक में आता है असला तो महराजुलमोमिन नमाज मोमिन की मेराज है अल्लाह रबुुल्जत के पाक महबूब ने फरमाया हदीसी कूद सी है कि अल्लाह रबुुल्जत फरमाता है कि जो शख्स मेरी बारगाह में झुकना पसंद नहीं करता मैं भी उसको अपने बारगाह में झुकने की तोफीक अदा नहीं करता जो मुझसे मोहब्बत नहीं करता मैं भी उससे मोहब्बत नहीं करता जो मुझसे मुलाकात करना पसंद नहीं करता मैं भी उससे मुलाकात करना पसंद नहीं करता दोस्तों नमाज एक ऐसी चीज है कि नमाज के अंदर अपने रब से मुलाकात होती है तो नमाज की पाबंदी लाजमी करें और हर नमाज के बाद ग्यारह मरतबा कलमा तयबा और ग्यारह मरतबा दरुद पाक यह अशद जरूरी है और दूसरी शर्त यह है कि अपने तमाम गुनाहों से तोबा करें दोस्तों जिंदगी सिर्फ तीन सांस का नाम है बुजुर्ग फरमाते हैं एक ले लिया है, दूसरा ले रहे हैं और तीसरे का पत्ता भी नहीं ले सकते हैं या नहीं ले सकते तो इतनी मुख्तसर जिंदगी में इतनी लंबी उम्मीदें रखना ये कैसे क्या जनाबे लिए आपको फायदा देता है कोशिश करें अपने तमाम गुनाहों से तोबा करें और आइंदा गुनाह न करने का पुख्ता आजम करें तोबा करने से एक तो फायदा ये होता है इंसान की दुआएं कबूल होती हैं दिल की आरजुएं पूरी होती हैं और तोबा करने से मुश्किल दूर होती हैं तोबा करने से इंसान को अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है हदीस पाक में आता है ताए हबीबुल्ला तोबा करने वाले को अल्लाह अपना दोस्त बना लेता है और एक हदीस पाग में आता है कि आका करीम ने फरमाया जो शख्स गुनाहों से तोबा करता है और गिड़ गिड़ा कर तोबा करता है खालिसतन तौबा करता है तो तौबा करने के बाद वो ऐसे होता है गोया उसने गुनाह किया ही नहीं है और एक और हदीस पाक में आता है कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो गिड़ गिड़ा कर रब की बारगाह में गुनाहों से तोबा करते हैं मौला करीम उनके तमाम पिछले गुनाहों को नेकियों में बदल कर इसके नामा अंबाल में लिख देता है दोस्तों तोबा करने से इंसान को दुनिया और आखिरत में कामयाबी हासिल होती है कोशिश फरमाएं इस वजीफा को करने से पहले अपने तमाम गुनाहों से तोबा करें और आइंदा गुनाह न करने का एक पुख्ता आजम करें और इस वजीफे की अगली शर्त यह है कि रोजाना के बिना पे कम अज कम दो रकू कुरान पा की तिलावत के लाजमी करें कुरने करीम की तिलावत करेंगे हर हर्फ पर मौला करीम दस नकिया फरमाता है दस गुना मुआफ करता है दस दर्जात बुलंद करता है और कुराने करीम की तिलावत करने के बाद इंसान जो भी दुआ मांगे उसकी दुआ कबूल होती है ये मेरे महबूब का फरमान मुबारक है और नबी का फरमान कभी झूठा नहीं हो सकता कभी भी नहीं हो सकता याद रखिएगा कि कुरान करीम की तिलावत करने के बाद तुम दुआ मांगो मेरे लिए भी मांगे और अपने लिए भी मांगे मैं भी दोस्तों के लिए दुआ मांगा करूंगा और हदीस पाक में आता है जो सुबह सुबह उठकर कुरान करीम की तिलावत करता है मौला करीम सारा दिन उसका अच्छा कर देता है कोशिश फरमाए कि कुरान के साथ यारी लगाएँ कुरान के साथ लाजमी यारी लगाए और कुरान के साथ ही जनाब अली दुनिया में वक्त गुजारें इन शह दुनिया भी समझ जाएगी और आखरत भी समर जाएगी और चौथी शर्त यह है इस वजीफे की कि इसको करने से पहले थोड़ा सा सदका लाजमी करें क्योंकि सदका ऐसी चीज है कि जो नेकियों में नकियों की कबूलियत में मुआवन बन जाता है और अध में आता है कि असद का तो रद्दुलबला सदका मुसीबतों को टालता है सदका मुश्किल दूर करता है सदका जहन्नम के सत्तर दरवाजे बंद कर देता है अगर अगरचे थोड़ा ही क्यों ना हो सदका लाजमी करें कि साथ कहीं मस्जिद जैर तामीर है मस्जिद के तमीराती काम में खर्च कर दें कि दी से पाक में आता है कि जो मस्जिद के तमीराती काम में आधी ईंट खर्च करता है मौला करीम उसका भी माल जन्नत में बना देता है या साथ ही गरीब यतीम मस्किन रिश्तेदार हैं उन पर खर्च कर दें या दीन की इशात के इदारे जिस तरह के अब हमारा इदारा है मैं दोस्तों से बार बार गुजारिश क्यों करता हूँ कि नेकी का काम है इसमें हिस्सा डाल लें और वैसे भी रमज़ान शरीफ है अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान में एक रुपया खर्च करने से सत्तर रुपये खर्च करने का सवाब मिलता है सत्तर गुना सवाब ज़्यादा मिलता है रमज़ान शरीफ के अंदर जक़ात अदा करें सदका खैरात करें कोशिश फरमाएँ कि इस मुकद्दस काम में अपना लाजमी हिस्सा डालें कि अल्हम्दुलिल्लाह कुछ दोस्तों ने मस्जिद के पंखे भी देने शुरू कर दिए मस्जिद के पनखों के मस्जिद में दरसगाह में पनखों की ज़रूरत है और मस्जिद की सफ़ों की ज़रूरत है चटाई की ज़रूरत है और कुरान रखने के लिए अलमारियों की ज़रूरत है दरसगाह का काम अभी जैर तमीर है मुकम्मल नहीं हुआ सरिया की ज़रूरत है बिजली सीमट की ज़रूरत है कोशिश फरमाएँ या मदरसा के तोलाबा के राशन में अपना हिस्सा डालें कि उनको रोजे रखवाएं रोजे अफतार करें हदीस पाक में आता है कि जो दीन के तालब इल पर एक रुपया खर्च करता है मौला करीम ओहद पहाड़ के बराबर उसको सवाब सवाबता फरमाता है कोशिश फरमाएं इन मुकदस कामों में अपना लाजमी हिस्सा डाले अगरचे थोड़ा ही क्यों ना हो हकीकत बात है कि इस थोड़े का सवाब जब आप कब्र के अंदर देखेंगे ना इसका सवाब वहां पछतावा होगा काश कि पूरी की पूरी जिंदगी की जमा पूंजी इस रास्ते पर लगा देता अदी से बाग में आता है कि जो दुनिया में रहकर कुरान की हिफाजत करता है मौला करीम कबर के अंदर जहन्नम की आग से उसको महफूज फरमाता है कोशिश फरमाएं इस मुकदस काम के अंदर अपना लाजमी हिस्सा डालें आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे अलाइड बैंक अकाउंट जाज कैश अकाउंट इजी पैसा अकाउंट और यू बी एल बैंक अकाउंट आप इस मुकदस काम में अपना लाजमी हिस्सा डालें इन शह लजीज़ मौला करीम इसी के सद के करम नवाजी फरमाएगा इन शजीज तो दोस्तों में आज का ये वजीफा कर बताता हूँ इन शरात के साथ आप इस वजीफे को करें मैं गारंटी से कहता हूँ सिर्फ तीन दिन करना है तीन दिन सिर्फ तीन दिन मैं गारंटी से कह रहा हूं इंशाला तीन दिन के अंदर अंदर आपकी मुश्किल हाल होगी अगरचे वो शादी का मसला है या मंगनी का मसला है या कोई रिश्ता नहीं दे रहा रिश्ता चाहते या कोई और जायज काम है कोई भी जायज काम हो मैं गारंटी दे रहा हूं फिर कह रहा हूं गारंटी से इन तीन दिन के अंदर मसला हल होगा कोशिश करें कि इन शराय के साथ आप इस वजीफे को करें इन और करने का तरीकाकार यह है कि किसी भी वक़्त रात हो या दिन लेकिन तीन वक़्त छोड़कर सूरज तुलु होते वक़्त बीस मिनट और नसफ निहार के वक़्त दोपहर के वक़्त जब सूरज बिल्कुल सर के बराबर होता है ये निसफ निहार का वक़्त होता है उस वक्त बीस मिनट और सूरज गरूब होते वक़्त बीस मिनट इन तीन टाइमों के अलावा किसी भी वक़्त आप वज़ू करें वजू करके दो रक़ात नमाज नफिल हाजात पढ़ें दो रकात नमाज नफिल हाजात पढ़कर फिर एक हज़ार मरतबा पढ़ना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अपने मकसद को सामने रख कर दिल दिमाग ज़मीन में अपने मकसद को सामने रखें और अल्लाह रब्लिज़त की बारगाह में अपने मकसद को पेश करें यह एक ऐसा इसम आज़म है बिस्मिल्लाह का कि इसका करश्मा आप खुद अपनी आंखों से देख लेंगे एक हज़ार मरतबा बिसमिल्ला शरीफ पढ़नी है फिर उठ फिर दो रक़त नमाज नफिल हाजात पढ़ने हैं दो रकत नमाज नफिल हाजात पढ़कर फिर एक हजार मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़नी है बिस्मिल्लामान रही मुकम्मल तौर पर बिस्मिल्लाह फिर दो रकत नमाज नफिल हाजात पढ़ने हैं उसके बाद फिर एक हजार मरतबा बिस्मिल्लाहमान रही मुकम्मल तौर तो पर बिस्मिल्लाह पढ़नी है याद रखिएगा कि जब पहली दो रकातों के बाद बिमिल्ला शरीफ शुरू करेंगे अल आखिर दुरुद पाक पढ़ना जरूरी है और उसके बाद जितनी भी दो रकात नमाज नफिल के बाद फिर बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ेंगे एक हज़ार मरतबा तो बार बार दुरुद पाक पढ़ें या ना पढ़ें वो आपकी मर्जी लेकिन मैं कोशिश करूँ मैं गुजारिश करूँगा कि आप पढ़ें जरूर बारह रकात नमाज नफल अदा करने बारह रकत नमाज नफिल हाजात और हर दो रकत के बाद एक हज़ार मरतबा बसमिल्ला शरीफ पढ़नी है जब बारह रकत मुकम्मल हो जाए आखिरी मरतबा फिर बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ेंगे मुकम्मल बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ेंगे बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर फिर एक सौ मरतबा दरुद इब्रहिमी पढ़ना है एक सौ मरतबा दरुद इब्रहिमी पढ़कर फिर एक सौ मरतबा सूरत फातहा पढ़नी है पढ़कर फिर छ हज़ार मरतबा लगातार बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़नी है बिस्मिल्लामान रह मुकम्मल तौर पर यानी बारह रक़त नमाज नफिल हो जाएंगी और बारह हजार मरतबा बिस्मिल्ला शरीफ हो जाएगी पढ़कर फिर अल्लाह रब्बुल रबुलजत की बारगाह में गिड़ गिड़ा कर अपने गुनाहों से माफी मांगे और अपनी हाजत को अल्लाह रब्बुल रबुल्जत की बारगाह में रखें मैं गारंटी से कहता हूं तीन दिन आप ये करें इनशाला जितना बड़ा काम क्यों ना वो आपका मसला हल होगा इंशाला मौला करीम दीन मतीन की समझता फरमाए